Hello kids, how are you? I hope you all are doing well. Welcome to the virtual session of EVS, class 3, chapter 3. The name of the chapter is Good Manners. Okay? Today we will do exercises of this chapter. I hope you read it twice and you have understood this chapter properly. Now, before doing the exercise, let's recapitulate what we have learned in this chapter. Okay? Good manners means respecting other and behaving nicely with everybody. Good manners ka matlab hai dusron se acche se aadar purvak baat karna aur acche se behave karna. We should not hesitate in using words like excuse me, sorry, and please, thank you. Okay? These are the magic words. Use these words when it is required. At home, we should help each other, share our things and respect our elders. घर पर हमें दूसरों की मदद करनी चाहिए अपने घर के members की और अपनी चीज़ें share करनी चाहिए अपने छोटे भाई बहन हैं आपके बड़े हैं. You should share your things, okay? And always respect your elder and love your young ones. हमेशा अपने से बड़ों का आदर करें और छोटों को प्यार से रखे. At school should we wish good morning? We should wish good morning afternoon to everybody. Take permission before borrowing and should take care of the school property. School में हमें क्या करना चाहिए? School में हमें good morning and good afternoon wish करना चाहिए सबको. और किसी से कोई चीज़ borrow यानी लेते समय आप permission लें उनकी, okay? एंड स्कूल की प्रॉपर्टी का प्रॉपर केयर करें, उसे नुकसान ना पहुंचाएं. वी शुड ऑलवेज रिस्पेक्ट अदर एंड बी पोलाइट विद देम. हमें दूसरों के साथ रिस्पेक्टली बिहेव करना चाहिए और उनके साथ विनम्रता के साथ रहना चाहिए. पोलाइटनेस आपके एक्शन एंड आपके वर्ड में दोनों में होनी चाहिए, ओके? एट द डाइनिंग टेबल वी शुड अवॉइड टॉकिंग एंड ईटिंग विद आर ओपन माउथ. हमें डाइनिंग टेबल में कोशिश करनी चाहिए कि हम बात ना करें और मुंह खोलकर ना खाएं. नाउ सी द एक्सरसाइज क्वेश्चन नंबर 1 एंड ट्राई टू राइट इट अलॉन्ग विद दिस वीडियो, ओके? Or you can pause this video here and you can write the answer of these questions in your book right now. What are good manners? Good manners kya hai? Good manners means respecting other and behaving nicely with everybody. Good manners means achhi aadatein means aap dusron ka aadar kare aur dusron se acche se behave kare. Mention any three things we should do when we meet some guest. अगर आप किसी guest से मिलते हैं तो आप क्या करते हैं? First, we give a big smile. Then, we greet our guest. फिर हम अपने guest को नमस्ते, good afternoon, good evening, whatever the suitable word you want to use, you can use at the time. उस समय जो आपको suitable लगता है आप करते हैं उसके according. And we welcome the guest. और हम अपने guest का welcome करते हैं. Please come in and sit. Have a seat. Okay? What should you say when someone give you a gift? आप क्या कहेंगे जब आपको कोई gift देता है? We should say thank you when someone gives you a gift. हमें thank you कहना चाहिए जब हमें कोई gift देता है. Okay? List any two things we should not do at the dinner table. Dinner table पर आपको क्या नहीं करना चाहिए? क्या दो चीज़ें नहीं करनी चाहिए? Tell me. Yes. We should never eat with our open mouth. हमें मुंह खोल के नहीं खाना चाहिए. You should never eat with your open mouth. And you don't talk while eating. खाना खाते समय बातें नहीं करनी चाहिए. रीड द फॉलोइंग सेंटेंस एंड पुट अ टिक इफ यू थिंक इट इज करेक्ट एंड पुट अ क्रॉस
इफ इट इज रॉन्ग. आपको सेंटेंस पढ़ने हैं. अगर सेंटेंस स्टेटमेंट इज राइट पुट अ टिक मार्क, इफ इट इज रॉन्ग पुट अ रॉन्ग मार्क. फर्स्ट वन इज कवरिंग योर माउथ व्हेन यू कफ. जब आप खांसते हैं तो मुंह ढकेंगे. इट्स राइट ट्रू. बर्पिंग रियली साउंड, जोर से बर्प करना. खाने के बाद जो साउंड आती है दैट इज कॉल्ड बर्पिंग. तो ये अच्छी नहीं बात नहीं है. यू हैव टू से एक्सक्यूज मी सॉरी सॉरी ओके आफ्टर बर्पिंग. अगर आपको गलती से बर्पिंग आती है किसी के सामने देन सेइंग मीन थिंग्स. गंदी छोटी छोटी मतलब खराब बातें करना इट्स फॉल्स. ओके पुट अ फॉल्स मार्क्स हियर. एंड रिमेंबरिंग टू से प्लीज. प्लीज कहना याद रखना. इट्स ट्रू. कॉम्बिंग योर हेयर, अपने बालों में कॉम्ब करना. इट्स ट्रू. शेयरिंग योर थिंग्स विद अदर, दूसरों के साथ चीज़ें शेयर करना. इट्स ट्रू. च्युइंग गम एंड ब्लोइंग बबल्स, गम को च्यू करना और बबल्स फुलाना. इट्स रॉन्ग. स्नीजिंग ऑन पीपल, पीपल के ऊपर स्नीज करना विदाउट पुटिंग हैंकी ऑन योर माउथ. इट्स रॉन्ग. टेकिंग पोलाइट, टॉकिंग पोलाइटली विनम्रता के साथ बात करना. इट्स गुड. पुशिंग एंड अब्यूजिंग, धक्का देना और बैड वर्ड यूज करना. इट्स बैड. ओके नाउ दिस चैप्टर इज फिनिश्ड हियर. आई हैव कम्प्लीट. नाउ आवर चैप्टर इज कम्प्लीटेड. वट यू हैव टू डू इज फिल योर बुक प्रॉपरली, लर्न दीज क्वेश्चन आंसर्स. ओके एंड ओबे योर पेरेंट्स. टेक आउट टाइम फॉर योर अदर एक्टिविटीज ऑल्सो. स्टडी इन योर इन दिस पीरियड ऑल्सो. डोंट फॉरगेट टू स्टडी. इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट फॉर अस. ओके डोंट फॉरगेट टू स्टडी. टिल देन टेक केयर. बाय बाय. Stay home, stay safe.